हेलो एंड वेलकम एवरीवन। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब कोई बर्ड वायर पर बैठता है तब उसे इलेक्ट्रिक शॉक क्यों नहीं लगता। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बर्ड किसी भी तरीके से ग्राउंड से कांटेक्ट में नहीं रहता, जिसके कारण पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप नहीं होता। और पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप नहीं होने के कारण इलेक्ट्रिसिटी भी फ्लो नहीं होता, और इस कारण बर्ड को इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता। और एक कारण और है कि जब बर्ड छोटे छोटे बर्ड होते हैं वो सिंगल वायर से कांटेक्ट में रहते हैं, और कहीं वो दो वायर से कांटेक्ट में रहते तब उसमें सर्किट कंप्लीट हो जाता है। ऐसा बैट के केस में होता है, मतलब चमगादड़ के केस में होता है, क्योंकि उसका साइज़ बड़ा होता है और वो जब वायर से दो वायर से कांटेक्ट में रहते हैं तो सर्किट कंप्लीट हो जाता है और इलेक्ट्रिसिटी उसमें फ्लो हो जाता है। इस कारण बैट सर्किट को कंप्लीट कर देता है और उसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है और बैट को इलेक्ट्रिक शॉक लग जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें।